बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मंगल 6 जुलाई के रोज़ मुल्क भर के मौसम के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करूँगा। नाज़रीन, इस वीडियो में आने वाले 3 से 4 दिन की मतवक्के मौसमी सूरत हाल पर बात होगी और फिर 10-11 जुलाई से मानसून बारिशों के ना ख़त्म होने वाले ताकतवर सिलसिलों के हवाले से भी बात होगी। आपके सामने जदीद तरीन मौसमियाती मॉडल्स और महकमे मौसमियात की रोशनी में दिखाया और बताया जाएगा कि मुल्क के किन हिस्सों में किस शिद्दत की बारिश होगी और कहां कहां सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का ख़तरा है। मुकम्मल मालूमात के लिए नाजरीन वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आज मंगल 6 जुलाई और आने वाले 3 से 4 रोज़ मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहने की तवक्को है। खातिर खा बारिश के इम्कानात नहीं। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म रहने की तवक्को है। सिर्फ बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। इसके अलावा मुल्क के दीगर सूबों में भी इक्का दुक्का मकामात पर लोकल डेवलपमेंट हो सकती है। 6-7 जुलाई से 9 जुलाई तक गर्मी की शिद्दत में दोबारा से इजाफा होगा। दर्जा हरारत एक मरतबा फिर से 45 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जाने की तवक्को है। ताहम नाजरीन 10-11 जुलाई से इंशाअल्लाह गर्मी की शिद्दत दोबारा से कम हो जाएगी। व्यूवर्स, अब तक की सबसे बड़ी खबर, इंशाअल्लाह 10-11 जुलाई से मुल्क के कुछ बालाई इलाकों और शमाल मशरक़ी पंजाब से मानसून बारिशों का ताकतवर सिलसिला दाखिल होगा जिसमें शिद्दत आएगी और 12-13 जुलाई को मानसून बारिशों का धुआंधार और ख़तरनाक मूसलाधार बारिशें बरसाने वाला ये सिस्टम खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान को मुतासर करता हुआ जनूब की जानब तेज़ी से बढ़ेगा और बलूचिस्तान, कराची समेत सिंध की तरफ बढ़ेगा और 15-16 जुलाई तक कराची से कश्मीर तक और तुरबत गवादर से लेकर खैबर तक पाकिस्तान के तमाम इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार और तेज़ बारिशों का इम्कान है। बारिशों के ये सिलसिले 15-16 जुलाई के बाद ख़त्म नहीं होंगे बल्कि जारी रहेंगे और ईद उल अज़हा के दौरान और जुलाई का पूरा महीना पाकिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिशों का इम्कान है। नाजरीन, इस दफ़ा बारिशों के इन सिलसिलों के दौरान बारिश की मिकदार मुल्क के बहुत सारे इलाकों में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा होगी और बाज़ इलाकों में बारिश की मिकदार 300 मिलीमीटर से ज़्यादा भी हो सकती है, जिसके बायस पाकिस्तान के चारों सूबों में वाक़े बड़े शहरों जैसे लाहौर, रावलपिंडी, कराची, फैसलाबाद, सक्खर समेत मुख्तलिफ शहरों में नशेबी इलाके ज़ेर आब आने का खदशा है, जबकि पहाड़ी नदी नालों जैसे बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में तुग़यानी का खदशा है। इसलिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएँ। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में मूसलाधार बारिशों का इम्कान है, जिसके बायस दरियाओं और नदी नालों में सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का ख़तरा है। नाजरीन, जैसे जैसे बारिशों का सिस्टम मज़ीद करीब आएगा तो तमाम शहरों और इलाकों के नाम भी बता दिए जाएंगे कि किस शहर में किस शिद्दत और कितने मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। नाजरीन, तमाम तर मौसमियाती मॉडल्स आपके सामने बारिशों की 100% पेशनगोई दे रहे हैं। नाजरीन, हम सब की अल्लाह पाक से दुआ है कि ये बारिशें पाकिस्तान में रहमत बनकर नाजल हों। ताहम नाजरीन, एहतियाती तदाबीर भी ज़रूरी होती हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।